रिंगटोन या म्यूजिक में साउंड कम आ रहा है तो उसको कैसे ठीक करें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं, अगर आपके पास भी यहाँ पे ओप्पो कंपनी का फोन और आपके फोन में यह प्रॉब्लम आ रही है कि आपके बेल में जो कि आपके फोन का कभी भी रिंगिंग होता है यानी कि बेल बजता है तो उसकी साउंड कम आती है, या फिर दोस्तों आपके यहाँ पर जो स्पीकर है उसमें गाने में आवाज कम आ रही है, तो कैसे दोस्तों अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं ये जानते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों कई बार को ऐसा होता है कि हमारे सेटिंग्स में हमारी प्रॉब्लम हो जाती है कि हमारी जो वॉल्यूम है वो कम हो जाती है, तो उसको आप कैसे ठीक कर पाएंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। फिर आपको दोस्तों यहाँ पे ढूंढ लेना है साउंड एंड वाइब्रेशन वाला ऑप्शन, देखिए फ्रेंड्स कुछ तरीके से। फिर आप उसको ओपन कर लेना। तो यहाँ पे दोस्तों कई बार को ऐसा होता है कि हमारे जो मीडिया का जो ऑप्शन दिख रहा है यानी कि जो हमारे गाने वगैरह बजते हैं तो इसका हमारे वॉल्यूम कम होता है, जिसकी वजह से हमारी साउंड कम आती है, इसको फुल कर लेना है। और रिंगटोन अगर बेल कम बज रही है तो इस तरीके से आपको उसको तेज कर लेना है, और नोटिफिकेशन साउंड को भी आपको तेज कर लेना है, और अलार्म वाला साउंड जो है। तो ये जब सब आप सेटिंग कर लेंगे तो यहाँ पे आपके फोन के जो साउंड है वो तेज हो जाएगी, और आपका रिंगिंग भी तेज होगी, म्यूजिक भी तेज बजेगा, और आपका जो अलार्म भी है वो सब तेज बजेगा। और कई बार दोस्तों होता है कि स्पीकर खराब हो जाता है, जिसकी वजह से हमें स्पीकर भी चेंज करवाना पड़ सकता है। ओके फ्रेंड्स, तो इस तरीके को आप मोस्टली फोन में भी यूज करके अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।